Hyundai i10 है 1.1 फ्रेंड्स। और इस गाड़ी के अंदर दिक्कत है, गाड़ी चलते चलते CNG के अंदर पटाखे फोड़ती है और गाड़ी आइडलिंग के अंदर बंद हो जा रही है। तो हमने एयर क्लीनर निकाल दिया है फ्रेंड्स, एयर क्लीनर उसका तोड़ दिया है पटाखे फोड़ते। तो एयर क्लीनर न्यू डालने वाले और क्या प्रॉब्लम में आपको दिखाता हूँ। तो एयर क्लीनर खोलने के बाद गाड़ी CNG में स्टार्ट नहीं होगा, लेकिन पेट्रोल के अंदर दिखाता हूँ। गाड़ी के अंदर RPM फ्लक्चुएशन एंड वाइब्रेशन का प्रॉब्लम है, गाड़ी सही से पिकअप नहीं कर रही है। गाड़ी पेट्रोल के अंदर स्टार्ट है अभी। तो ये बेल्ट भी हल्का सा लूज है, उसका नॉइस है। तो बेल्ट का नॉइस बंद हो चुका, आप देख सकते हो यहाँ पे गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन कितना है। गाड़ी पेट्रोल के अंदर स्टार्ट है, AC ऑन है, तो ये वाइब्रेशन बहुत सा है फ्रेंड्स इस गाड़ी के अंदर। आप देख सकते हो यहाँ पे एयर क्लीनर हमने खोल दिया है। और वैसे चलाने के अंदर नॉर्मली कस्टमर को मालूम नहीं रहता है कि गाड़ी थोड़ी सी दब रही है, लेकिन उसका पिकअप कम है, वाइब्रेशन है। और CNG के अंदर तो पटाखे ही फोड़ती है, जैसे दीपावली आ चुकी है। आप वाइब्रेशन देख सकते हो। तो गाड़ी को करते हैं ऑफ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मेन मैं आपको बताने वाला वही हूँ। इस गाड़ी के अंदर जो पटाखे फोड़ रही है, गाड़ी वाइब्रेशन है, पिकअप सही से नहीं है, तो बहुत सारी दिक्कत है गाड़ी के अंदर, एवरेज की वगैरह। तो इसका मेन रीज़न यही है, यहाँ पे ये स्पार्क प्लग वायर है वो गलत जगह पे बैठ गए। जो मेन प्रॉब्लम है फ्रेंड्स इस गाड़ी के अंदर, जो ये स्पार्क प्लग वायर है वो गलत जगह पे बिठा दिया है किसी ने गलती से। तो आपको मैं बिठाता हूँ इसके अंदर क्या है। सबसे पहले ये फर्स्ट नंबर का है, तो वो लास्ट में बैठा हुआ है, जो कि यहाँ पे होना चाहिए। और उसके बाद हम थर्ड नंबर का लेते हैं। तो थर्ड नंबर का है जो यहाँ पे, वो यहाँ पे होना चाहिए 1 3 4 2। तो यहाँ पे 1 यहाँ पे लगना चाहिए, इसकी जगह पे यहाँ पे लगा हुआ है सबसे पहले। 4 और 1 में गलती है, गलत जगह पे बैठ गया है फ्रेंड्स वायर। ठीक है, 1 यहाँ पे होना चाहिए, इसकी जगह पे 4 पे है ये। और यहाँ पे 3 होना चाहिए, इसकी जगह पे 2 पे है ये। तो इसको निकालते हैं। यहाँ पे लगेगा फर्स्ट, ये लग चुका है फर्स्ट यहाँ पे। और ये लगेगा 4 लास्ट में। तो ये हो गया 1 और 4 लास्ट में हो गया। यहाँ पे 1 2 या 1 3 इस तरीके से लगा सकते हो हम। तो हम यहाँ पे 1 और किसके बाद 3 फायरिंग ऑर्डर के हिसाब से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 2 के जगह पे चेंज है, तो इसको दोनों को भी पलटाना है हमें। ये हो गया 3 नंबर। और ये हो गया सेकंड नंबर। तो अब ये सही से बैठ चुका है फ्रेंड्स। फिर से एक बार दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे 1 नंबर और ये सेकंड नंबर और ये थर्ड नंबर और ये लास्ट में 4 नंबर अंदर की ओर। तो ये सही से बैठ चुका है। 1 2 3 4 इस तरीके से बिठा सकते हो, 1 2 3 4। और फायरिंग ऑर्डर के हिसाब से 1 3 4 2। तो इस हिसाब से भी आप बैठा सकते हो। तो एकदम परफेक्ट बैठ चुका है। अब गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है फ्रेंड्स एकदम। ये फिर से बेल्ट का नॉइज आ रहा है। तो AC ऑन है, गाड़ी एकदम परफेक्ट हो चुकी है अभी। लेकिन जो पहले पावर था उससे भी ज़्यादा पावर हो चुका है और वाइब्रेशन भी हल्का सा कम हो चुका है। प्लग वायर के अंदर डालने में दिक्कत थी, तो गाड़ी बहुत पटाखे फोड़ती थी। तो क्या हुआ था, एयर क्लीनर का भी मैं आपको दिखाता हूँ। हम Hyundai का जेन्युइन एयर क्लीनर मंगवाए, ये वाला इंस्टॉल करने वाले इसके अंदर। और ये तोड़ दिया है पहले, यहाँ पे पूरा तोड़ दिया है। यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ था
तार भी लगा हुआ था, ये भी टूट गया है। तो ये एयर क्लीनर का बॉडी हमने न्यू डाल दिया है। जब भी गाड़ी पटाखे फोड़ती है तो एयर क्लीनर और बॉडी तोड़ देती है, तो अभी ये इंस्टॉल करने वाला है।